हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शंस। आप देख रहे हैं हमारा चैनल मैथ्स लर्निंग विद पिंकेश जैन। यदि आपको पसंद आए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अधिक जानकारी आप हमारी वेबसाइट पर जाकर पता कर सकते हैं। रेशनल फंक्शंस, व्हाट इज रेशनल फंक्शन? Quotient of two polynomial function is called rational function. A rational function is defined as the ratio of two polynomials in the form px upon gx, where px and gx are polynomials in x and gx not equal to zero. Pehli condition kya honi chahiye? Denominator not equal to zero. In maths, we can't divide any number by zero. If the degree of px is less than degree of gx, means degree of numerator is less than degree of denominator, then the rational function is called proper, otherwise it is called improper function. Now we take one example, x minus 1 upon x square minus 1, this is called proper function. This is called proper. Or if I write x cube plus x plus 1 upon x square plus 1, this is called improper. Or if the exponent of numerator is equal to denominator, then it is also called improper. Proper mein kya hona chahiye? Degree of numerator is less than degree of denominator. If function is improper, means degree of numerator is more than or equal to denominator, then divide px by gx. और इसको हम क्या लिखते हैं? पी एक्स अपॉन जी एक्स इक्वल टू क्यू एक्स प्लस आर एक्स अपॉन जी एक्स, जो हमने की 10th क्लास में पढ़ा था। डिविडेंडो इक्वल टू क्या होता है? फॉर एग्जांपल पी एक्स मान लो आपका डिविडेंडो है, सो डिविडेंडो इक्वल टू डिवाइजर इनटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर, ये पढ़ा था अपने। px equal to qx gx into qx plus rx. px means dividendo, gx means divisor, qx means quotient and rx means remainder. I'm now dividing both sides by gx. So we get px upon gx is equal to qx plus rx upon gx, means dividendo upon divisor equal to quotient plus remainder upon divisor. अपने एक एग्जाम्पल के देख चेक भी कर लेते हैं। वेरी सिंपल एग्जाम्पल, x square plus x plus 1 and divide by x minus 1. दिस इज इम्प्रॉपर फंक्शन। अब इसको हम कैसे डिवाइड करते हैं? और डिवाइड करके यहाँ लिख देंगे। अब x माइनस वन ये तो हो गया आपका डिवाइजर, और डिवाइड किसको करना है? x स्क्वायर प्लस x प्लस 1, x टाइम डिवाइड होगा तो यहाँ x लिख देंगे अपन, तो x स्क्वायर माइनस x। अब नाउ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा आपको? यहाँ माइनस आएगा और यहाँ प्लस आएगा, तो वी गेट 2x प्लस 1। मैं इधर साइड में लिख देता हूँ 2x प्लस 1। अब अपन लेते हैं यहाँ पे प्लस 2, तो 2 इंटू एक्स 2x माइनस 2, अगेन सब्ट्रैक्ट तो माइनस प्लस, तो वी गेट 3। सो व्हेन वी डिवाइड x स्क्वायर प्लस x प्लस 1 बाय x माइनस 1, वी गेट क्वोशेंट एज x प्लस 2
plus remainder as 3 and upon divisor means x minus 1. So in this way we can write. Assume that we want to evaluate integration px upon qx dx, where px upon qx is a proper rational function, means degree of numerator means px is less than degree of polynomial qx means denominator. It is always possible to write the integrand as a sum of simpler rational functions by method called partial fraction decomposition. After this, the integration can be carried out easily using the already known methods. Remark, note, the rational functions which we shall consider here for integration purpose will be those whose denominators can be factorized into linear and quadratic factors. ऐसे नहीं क्यूबिक के लिए भी फॉर्मूला है, ओनली लीनियर एंड क्वाड्रेटिक. दीज आर सम एग्जांपल्स. द फॉलोइंग टेबल इंडिकेट्स द टाइप्स ऑफ सिंपलर पार्शियल फ्रैक्शंस डेटा टू बी एसोसिएट विद वेरियस काइंड ऑफ रेशनल फंक्शंस फ्रॉम द रेशनल फंक्शन. फर्स्ट पॉइंट है आपका पी एक्स प्लस क्यू अपॉन एक्स माइनस ए एक्स माइनस बी. जस्ट चेक करो पहले आप, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इन न्यूमरेटर इज 1 एंड डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इन डिनोमिनेटर इज 2, बिकॉज व्हेन वी मल्टीप्लाई देन वी गेट एक्स इनटू एक्स एक्स स्क्वायर, सो डिग्री इज 2 और इन न्यूमरेटर डिग्री इज 1, सो दिस इज प्रॉपर फंक्शन. और इस तरह के फंक्शन को अपन कॉरस्पॉन्डिंग पार्शियल फ्रैक्शन में क्या लिखते हैं, जस्ट सी a अपॉन x माइनस ए. अगर टू फैक्टर है तो क्या लिखेंगे, a अपॉन x माइनस ए एंड b अपॉन x माइनस b, वेयर a एंड b आर कॉन्स्टेंट और रियल नंबर्स टू बी डिटरमाइंड सुटेबली. अपन कंपेयर करके उनकी वैल्यूज निकालेंगे. अब फर्स्ट के बाद मैं सीधा थर्ड पे आ रहा हूँ. थर्ड के अंदर क्या दिख रहा है आपको, थ्री फैक्टर्स हैं, x माइनस ए, x माइनस बी, x माइनस सी. बहुत सारे बच्चे दिमाग लगता है सर यहाँ माइनस ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है. यहाँ पे x प्लस 1, x प्लस 2, x माइनस 3, ओनली लीनियर फैक्टर्स, 1 प्लस x, 1 माइनस x, वी कैन राइट एनीथिंग. क्या लिखेंगे अपन, a अपॉन x माइनस a, b अपॉन x माइनस b, c अपॉन x माइनस c. तो जो करस्पॉन्डिंग पार्शियल फ्रैक्शन होगा ये होगा. और यदि अपॉन में x प्लस 1, x प्लस 2, x माइनस 3 है तो क्या लिखेंगे हम, a अपॉन x प्लस 1, b अपॉन x प्लस 2, c अपॉन x माइनस 3. इस तरह अगर फोर फैक्टर्स है नीचे, फोर लीनियर फैक्टर, x माइनस ए, x माइनस बी, x माइनस सी और x माइनस डी, इसको हम और एक्सटेंड कर देंगे. कहाँ तक एक्सटेंड कर देंगे, d अपॉन x माइनस डी. और भी अपन कर सकते हैं, e अपॉन, f अपॉन, बट नॉर्मली जो क्वेश्चंस होंगे आपके कोर्स में वो अप टू सी ओनली, थ्री टर्म्स मैक्सिमम, फोर टर्म्स, नॉट मोर देन फोर. अब नाउ सेकेंड पॉइंट, फिर से यहाँ चेक करो, एक्सपोनेंट ऑफ एक्स इन न्यूमरेटर 1 और इन डिनोमिनेटर अगर स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर माइनस 2ax प्लस ए स्क्वायर, सो एक्सपोनेंट ऑफ एक्स इज 2. दिस इज अगेन प्रॉपर फंक्शन. ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, पी एक्स प्लस क्यू अपॉन एक्स माइनस ए होल स्क्वायर. इस टाइप के क्वेश्चन को हमने पहले भी किया था, वहां पर एक्स माइनस ए को टी एड कर लेते हैं. ठीक है, वो बिल्कुल बेटर मेथड है, उसी हमको करना है जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए. लेकिन मान लो अगर क्वेश्चन में लिखा हो कि यूजिंग पार्शियल फ्रैक्शन, तब हम इसको कैसे लिखेंगे, पी एक्स प्लस क्यू अपॉन एक्स माइनस ए होल स्क्वायर कैन बी रिटन एज ए अपॉन एक्स माइनस ए, बी अपॉन एक्स माइनस होल स्क्वायर. यानी स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, एक्स माइनस ए से, और कहाँ तक लिखेंगे, स्क्वायर तक जाके लिखना अपन को. अब मान लो यार टू के बजाय क्या हो, थ्री हो पावर, टू के बजाय कितना हो, थ्री हो, एक्स माइनस ए क्यूब. तो उसको हम क्या लिखेंगे, a अपॉन x माइनस ए प्लस b अपॉन x माइनस ए होल स्क्वायर प्लस c अपॉन x माइनस ए क्यूब. और यदि पावर 4 हुई तो, यहाँ पावर 4 है तो फिर हम क्या लिखेंगे, a अपॉन x माइनस ए, b अपॉन x माइनस ए होल स्क्वायर, c अपॉन x माइनस ए क्यूब.
प्लस डी अपॉन एक्स माइनस ए रेस टू दी पावर फोर, यानी पावर फोर तक लिखेंगे जितनी पावर है। फिर इसका अगर मिक्स क्वेश्चन आ गया कि एक फैक्टर के ऊपर आपको पावर दे रखी है टू थ्री फोर एनीथिंग और दूसरा फैक्टर बिल्कुल सिंगल है, तो उसको हम कैसे लिखेंगे? पहले अपन पावर वाले को लिखने का तरीका क्या है, पावर वाले को इसको हम लिख सकते हैं ए अपॉन एक्स माइनस ए और बी अपॉन एक्स माइनस ए होल स्क्वायर। अब एक फैक्टर बच गया एक्स माइनस बी, तो उसके ऊपर अपन नेक्स्ट कॉन्स्टेंट ले लेंगे सी, न्यू कॉन्स्टेंट, ए और बी हम ऑलरेडी यूज कर चुके, तो सी अपॉन एक्स माइनस बी। एंड प्लीज हियर ऑर्डर इज नॉट इम्पोर्टेंट, यहाँ पे आप ऑर्डर चेंज भी कर सकते हैं। कैसे चेंज कर सकते हैं कि मान लो पहले लिख दो ए अपॉन एक्स माइनस बी प्लस बी अपॉन एक्स माइनस ए प्लस सी अपॉन एक्स माइनस ए होल स्क्वायर, तो ऐसे भी आप लिख सकते हो। एंड देन कंपेयर एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ ए बी सी। नाउ फिफ्थ वन, अगेन फिफ्थ वन इज प्रॉपर फंक्शन, क्योंकि डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इन न्यूमरेटर इज टू और डिनोमिनेटर में अपन मल्टीप्लाई करेंगे एक्स का एक्स स्क्वायर से तो एक्स क्यूब। अब इन सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस अगर लीनियर है तो ऊपर अपन क्या लिखते हैं, सिर्फ सिंगल कांस्टेंट लिखते हैं ए अपॉन एक्स माइनस है, और यदि अपॉन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और नीचे तक रिमार्क भी लिखा हो वेयर एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी कैन नॉट बी फैक्टराइज फर्दर, अगर उसके और फैक्टर्स नहीं हो रहे जैसे कि एक्स स्क्वायर प्लस वन, अब इसके और फैक्टर्स करो नहीं होंगे, हाँ एक्स स्क्वायर माइनस वन के फैक्टर्स होते हैं एक्स प्लस वन इंटू एक्स माइनस वन, तो अगर और फैक्टर्स नहीं हो रहे उस केस में हम क्या करेंगे कि जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके ऊपर अपन को लीनियर इक्वेशन लिखनी है। क्या लिखनी है? लीनियर इक्वेशन मतलब टू एक्स प्लस थ्री फोर एक्स प्लस फाइव एक्स प्लस बी सी एक्स प्लस डी, लेकिन कॉन्स्टेंट के टर्म में लिखेंगे, तो वन ऑफ द कॉन्स्टेंट भी ऑलरेडी यूज ए तो हम यूज कर चुके हैं, तो अब रिमेनिंग टू कॉन्स्टेंट क्या है बी और सी है, तो बी एक्स प्लस सी लिख देंगे। मान लो यहाँ पे एक और क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो रहे हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो अब हम इसको क्या लिखेंगे नेक्स्ट प्लस, अब सी के बाद क्या आएगा डी, तो डी एक्स प्लस ई अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन एंड सो ऑन। स्पेशल केस मान लो आपको इस तरह का क्वेश्चन दे रखा है सिक्स नंबर, एक्स प्लस वन इंटू एक्स प्लस टू अपॉन एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस फोर, इसको हम डायरेक्ट लिखेंगे। क्या लिखेंगे अब डायरेक्ट क्या लिखेंगे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वन प्लस ए अपॉन एक्स प्लस थ्री प्लस बी अपॉन एक्स प्लस फोर। अभी आया कैसे रिजल्ट अपन डिस्कस करते हैं, जैसे ये आपका क्या है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, यानी पहले अपन न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे, तो आपका जो न्यूमरेटर वो क्या है आपका एक्स प्लस वन इंटू एक्स प्लस टू, दोनों का प्रोडक्ट बताओ क्या आएगा एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स प्लस टू, और उसको हम डिवाइड किससे करेंगे डिनोमिनेटर यानी एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस फोर मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस सेवन एक्स प्लस ट्वेल्व। अब इसको डिवाइड करेंगे तो क्या होगा वन टाइम्स डिवाइड होगा एक्स स्क्वायर प्लस सेवन एक्स प्लस ट्वेल्व, अब नौ आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहाँ क्या आएगा माइनस माइनस और माइनस, ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये मिलेगा आपको माइनस फोर एक्स और माइनस टेन। इसका मतलब क्या होगा ये जो एक्स प्लस वन है इंटू एक्स प्लस टू अपॉन एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस फोर कैन बी रिटर्न एज डिविडेंडो अपॉन डिवाइजर इक्वल टू क्या होता है क्वेश्चन, तो क्वेश्चन कितना आपका वन है प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना है माइनस फोर एक्स माइनस टेन अपॉन डिवाइजर, डिवाइजर क्या आपका एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस फोर, और जिसे हमने डिवाइड किया तो ये जो आपकी सेकंड टर्म है ये जो सेकंड टर्म दिखाई दे रही है आपको माइनस फोर एक्स माइनस टेन अपॉन एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस फोर, दिस इज प्रॉपर फ्रैक्शन, और प्रॉपर फ्रैक्शन में अपन क्या करते हैं उसको हम कैसे सेपरेट करते हैं
इक्वल टू वन प्लस, अब इसको अगर अपन को लिखना होता तो अपन क्या लिखेंगे, a अपॉन एक्स प्लस थ्री प्लस बी अपॉन एक्स प्लस फोर। तब ये वन कैसे दिमाग में आएगा कि यहाँ पे वन आएगा, सिंपल सा है, यहाँ पे जो वन है वो एक्चुअली क्या है, कोफिशियंट ऑफ हाईएस्ट पावर ऑफ x इन न्यूमरेटर अपॉन कोफिशियंट ऑफ हाईएस्ट पावर ऑफ डिनोमिनेटर, या डिग्री ऑफ न्यूमरेटर अपॉन डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर। तो न्यूमरेटर में डिग्री कितनी, देखो बताओ, x इंटू एक्स एक्स स्क्वायर, तो डिग्री कितनी, टू है, उसका कोफिशियंट कितना हो जाएगा, सॉरी मैंने गलत बोल दिया था, पर आई रिपीट अगेन, यहाँ पे ऊपर क्या आएगा, कोफिशियंट ऑफ हाईएस्ट पावर ऑफ x, यानी जब अपन इसका और इसका मल्टीप्लाई करेंगे x को x से, तो क्या मिलेगा, x स्क्वायर, तो हाईएस्ट पावर आपको मिलेगी x स्क्वायर, उसका जो कोफिशियंट होगा कितना होगा, 1 होगा, तो 1 अपॉन, सिमिलरली डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा, x स्क्वायर, इसका कोफिशियंट भी 1 है, तो 1 अपॉन 1 कितना आ गया, 1 आ गया। अब मैं एक और एग्जांपल देके बता रहा हूं किस तरह से यहां पे आएगी वैल्यू, 1 आएगी, 2 आएगी, 3 आएगी, डिपेंड ऑन सिचुएशन। पॉइंट नंबर 7, उसी का मतलब एग्जांपल है, उसको पॉइंट 7 के बजाय अपन कहते हैं फॉर एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल अब मैं यहाँ पे कुछ भी नंबर्स दे रहा हूँ, 2x माइनस 1, 3x माइनस 2 अपॉन 4x प्लस 5 एंड 7x प्लस 2। अब इसको अपन को लिखना है तो क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या आएगा, कोफिशियंट ऑफ हाईएस्ट पावर ऑफ x इन न्यूमरेटर, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 2x माइनस 1 का 3x माइनस 2 से, तो x की हाईएस्ट पावर कब मिलेगी, जब हम फर्स्ट टर्म का फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 6x स्क्वायर मिलेगा आपको, और 6x स्क्वायर का जो कोफिशियंट है वो कितना होता है, 6 है, तो यहाँ न्यूमरेटर में क्या आएगा, 6 आएगा, कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर वो यहाँ लिख देंगे अपन। इसी तरह से अपन क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करते हैं, किसका मल्टीप्लाई करेंगे, 4x into 7x का, तो आपको मिलेगा 28x square, so coefficient of x square क्या मिलेगा आपको, 28, यानी यहाँ पे अपॉन में क्या आ जाएगा, 28 आ जाएगा, ठीक है, और उसका सीधा अपन क्या लिख देंगे, प्लस a अपॉन 4x प्लस 5 प्लस बी अपॉन 7x प्लस 2, तो आपको अलग से डिवाइड नहीं करना पड़ेगा, ये आपका टाइम सेव हो जाएगा, यू आर इन 12th क्लास, अगर आप स्पेशली डिवाइड करोगे तो बहुत लॉन्ग मेथड हो जाएगा, तो इस तरह से आप इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। अपन और बहुत सारे प्रॉब्लम्स करेंगे कल और परसों दो दिन। ओके, नाउ वी टेक अ फ्यू क्वेश्चंस बेस्ड ऑन पार्शियल फ्रैक्शन। आई इक्वल टू इंटीग्रेशन 1 अपॉन एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 इंटू dx। सेम क्वेश्चन को अपन क्वाड्रेटिक 1 अपॉन क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाले फॉर्मूले से भी सोल्व कर सकते हैं, परफेक्ट स्क्वायर सम और डिफरेंस ऑफ स्क्वायर ऑफ टू नंबर्स, और इसको हम पार्शियल फ्रैक्शन से भी कर सकते हैं। अब इसको हम आज टुडे क्या करेंगे, पार्शियल फ्रैक्शन से करते हैं। ऊपर मैंने 1 लिया, 1 के बजाय कुछ अदर नंबर भी अपन ले सकते थे, चाहे तो आप कुछ भी लो, आपको लगे 1 क्यों लिया, चलो मैं x ले लेता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले आपको क्या करेंगे, डिनोमिनेटर के फैक्टर्स करने हैं, ओरल बता सकते हैं आप 12th क्लास में आ गए, x माइनस 1 एंड x माइनस 2, आप वेरीफाई भी कर सकते हैं मल्टीप्लाई करके, फैक्टर्स यही होंगे एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस x, तो माइनस 3x और प्लस 2। अब अपन लिखेंगे पार्शियल फ्रैक्शन करोस्पॉन्डिंग, तो क्या होगा, लेट x अपॉन x माइनस 1 इंटू x माइनस 2 इज इक्वल टू a अपॉन x माइनस 1 प्लस b अपॉन x माइनस 2। जो सबसे पहला पॉइंट अपने पढ़ा था वहां पे लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी, टू फैक्टर्स थे, तो हमने उसको a अपॉन और b अपॉन लिखा था, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को तो एज इट इज लिखेंगे आप,
सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड, लेकिन हम नॉर्मली वैदिक मैथ्स वाला मेथड यूज करते हैं। जो मेथड वो वैदिक मैथ्स में जो अपन मैं कर रहा हूँ, सभी लोग इससे ही करते हैं। एलसीएम कितना आएगा, टेकिंग एलसीएम इन राइट हैंड साइड, तो ए के साथ क्या आएगा प्रोडक्ट में एक्स माइनस टू, और बी के साथ प्रोडक्ट में क्या आएगा एक्स माइनस वन। अब देखो ये जो एलसीएम हो तो कैंसिल हो जाएगा, बिकॉज एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू ऑलरेडी डिनोमिनेटर में गिवन है क्वेश्चन के अंदर, मीन्स एक्स नॉट इक्वल टू वन और एक्स नॉट इक्वल टू टू, सो दैट्स व्हाई वी कैन कट। तो हमें क्या मिलेगा एक्स इक्वल टू ए इंटू एक्स माइनस टू प्लस बी इंटू एक्स माइनस वन, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, दोनों तरफ कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू निकालेंगे। मैंने बोला बहुत सारा मेथड है, ठीक है। अब वन ऑफ द मेथड मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, पुटिंग जितने भी फैक्टर्स हैं उनको जीरो के इक्वल कर देंगे। अगर फैक्टर्स अवेलेबल है सबसे पहले अपन फैक्टर्स को जीरो के इक्वल करेंगे, पुटिंग एक्स माइनस वन इक्वल टू जीरो, डेट इज एक्स इक्वल टू वन। ये किसमें रखेंगे अपन, इक्वेशन वन में, इसमें रखेंगे जो लास्ट इक्वेशन अपन ने सिंप्लीफाई की थी, एक्स इक्वल टू ए एक्स माइनस टू प्लस बी एक्स माइनस वन। इसमें आप क्या रखेंगे एक्स इक्वल टू वन रखो इसके अंदर। अब एक्स इक्वल टू वन रखें तो क्या मिलेगा आपको बताऊं, लेफ्ट हैंड साइड में अपन एक से के वन रखा तो वन ही मिलेगा। अब राइट हैंड साइड में वन रखेंगे तो क्या मिलेगा, वन माइनस टू माइनस वन यानी माइनस ए मिलेगा। और फिर यहाँ पे रखेंगे अपन एक से वन तो जीरो हो जाएगा, यानी आपको क्या मिलेगा वन इक्वल टू माइनस ए, यानी हमको ए की वैल्यू मिल जाएगी, वैल्यू ऑफ ए इज माइनस वन। अब फिर से हम क्या करेंगे पुटिंग, अब सेकंड फैक्टर रखेंगे एक्स माइनस टू इक्वल टू जीरो, डेट इज एक्स इक्वल टू टू, इम्प्लाइज अब इसके अंदर हम क्या रखेंगे एक्स इक्वल टू टू रखेंगे अपन तो क्या मिलेगा, लेफ्ट हैंड साइड में तो टू मिलेगा। अब राइट हैंड साइड की जो फर्स्ट टर्म है टू माइनस टू यानी जीरो हो जाएगा, तो फर्स्ट टर्म पूरी क्या हो जाएगी आपकी जीरो हो जाएगी। और सेकेंड टर्म में आप एक्स के प्लस पे टू रखोगे तो क्या मिलेगा आपको, बी टू माइनस वन यानी बी मिलेगा ओनली। सो आपको ए और बी की वैल्यू मिल गई, ए की वैल्यू माइनस वन और बी की वैल्यू कितनी है टू है। अब दोनों वैल्यू अपन क्या रख देंगे जहाँ पे अपने लेट किया था, लेट एक्स अपॉन एक्स माइनस वे एक्स माइनस टू, यानी ए के प्लेस पे अपन क्या रख देंगे माइनस वन और बी के प्लेस पे क्या रख देंगे टू रख देंगे। तो आपको एक्स अपॉन एक्स माइनस वन अपॉन एक्स माइनस टू, सॉरी एक्स अपॉन एक्स माइनस वन इंटू एक्स माइनस टू इक्वल टू क्या मिलेगा, माइनस वन अपॉन एक्स माइनस वन प्लस टू अपॉन एक्स माइनस टू, और फिर इसका अपन इंटीग्रेशन कर देंगे। सो देयरफॉर आई इक्वल टू, सॉरी देयरफॉर आई इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन x माइनस वन प्लस टू अपॉन एक्स माइनस टू इंटू डी एक्स। वेरीफाई कर लो, माइनस वन अपॉन एक्स माइनस वन और टू अपॉन एक्स माइनस टू। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे अपन, तो माइनस और वन अपॉन एक्स माइनस वन का क्या होगा, लॉग एक्स माइनस वन बेसी प्लस टू log x माइनस टू प्लस सी। अब यहाँ पे इसको अपन सिंप्लीफाई करेंगे, माइनस log x माइनस वन एज इट इज। अभी जो टू पावर है वो log की प्रॉपर्टी से क्या हो गया पावर में आ जाएगा। यहाँ पे n log m इक्वल टू क्या होता है, log m रेस टू पावर n, तो log x माइनस टू होल स्क्वायर। तो कौन सा फॉर्मूला यूज किया अपन, यहाँ ब्रैकेट में लिख लेते हैं, log m raised to power n base c is equal to n log m, और उसका base क्या होगा e होगा। मैं इसको थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, यानी आ पाएगा पूरी टर्म्स, अदरवाइज आप कंफ्यूज होते रहोगे। ये फार्मूला टॉप ऑफ द लिख देता हूँ, फिर log m raised to the power n is equal to n log m raised to the power n,
यानी एन आगे आ जाएगा, आगे है तो उसको अपन पावर में लिख सकते हैं, और प्लस कांस्टेंट सी, प्लस कांस्टेंट सी। अब फिर से देखो लॉग की प्रॉपर्टी लगानी, एक और प्रॉपर्टी थी लॉग की, लॉग एम माइनस लॉग एन इक्वल टू लॉग एम अपॉन एन। तो लॉग एम यानी क्या आ जाएगा आपका एक्स माइनस टू होल स्क्वायर अपॉन एक्स माइनस वन और प्लस कांस्टेंट सी। और जो फॉर्मूला यूज किया वो भी अपन ब्रैकेट में लिख लेते हैं यहाँ पे, लॉग एम बेस सी माइनस लॉग एन बेस सी इज इक्वल टू लॉग एम अपॉन एन और बेस कितना हो जाएगा ई। ये वाला फॉर्मूला अपन ने यहाँ पे यूज किया। नाउ क्वेश्चन नंबर टू, थोड़ा सा और अपन प्रॉब्लम्स ले लेते इस तरह की। आई इक्वल टू इंटीग्रेशन, न्यूमरेटर पर अपन ले लेते हैं एक्स प्लस वन और डिनोमिनेटर पर अपन ले लेते हैं मोर देन टू फैक्टर्स एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू एक्स माइनस थ्री इंटू डी एक्स। अब लेट क्या लेट करेंगे अपन, एक्स प्लस वन अपॉन में थ्री फैक्टर्स हैं आपके एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू ए अपॉन एक्स माइनस वन प्लस बी अपॉन एक्स माइनस टू प्लस सी अपॉन एक्स माइनस थ्री। इस बार अपन नेक्स्ट स्टेप डायरेक्ट लिख सकते हैं क्या? जब अपन लेफ्ट हैंड साइड में एलसीएम लेंगे एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री का, तो एलसीएम तो कैंसिल हो जाएगा इधर, तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको सीधा क्या मिलेगा एक्स प्लस वन ही मिलेगा। और ए के साथ क्या मिलेगा आपको, अपन जब एलसीएम को एक्स माइनस वन से डिवाइड करेंगे यानी अपन को एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री का प्रोडक्ट मिलेगा, तो ए के साथ क्या आएगा एक्स माइनस टू इंटू एक्स माइनस थ्री। बी के साथ क्या आएगा एक्स माइनस वन और एक्स माइनस थ्री, और फिर स्पेस में तो आप नीचे लिख सकते हो। सी के साथ क्या आएगा एक्स माइनस वन इंटू एक्स माइनस टू। ये इक्वेशन नंबर वन। अब अपन क्या करेंगे एक एक करके एक एक फैक्टर्स को जीरो के इक्वल रखेंगे और हम ए बी और सी की वैल्यू निकालेंगे। पुटिंग एक्स इक्वल टू वन, सबसे पहले अपन x माइनस वन को जीरो के इक्वल करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, अब लेफ्ट हैंड साइड में x इक्वल टू वन रखेंगे अपन तो वन प्लस वन यानी आपको लेफ्ट हैंड साइड में तो टू मिलेगा। अब राइट हैंड साइड में देखो जिस टर्म में x माइनस वन आ रहा है वो तो जीरो हो जाएगी क्योंकि वन माइनस वन जीरो होता है और जीरो इंटू एनी नंबर जीरो यानी लास्ट टू टर्म जीरो हो जाएगी। अब फर्स्ट टर्म में देखो अपन जीरो रखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, सॉरी वन रखेंगे तो क्या मिलेगा वन माइनस टू माइनस वन और वन माइनस थ्री यानी माइनस टू तो आपको टू ए मिलेगा यानी ए की वैल्यू क्या मिल जाएगी वन, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो ए इक्वल टू क्या मिलेगा वन मिलेगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट पुटिंग अब सेकंड फैक्टर लेते हैं अपन एक्स इक्वल टू टू, अब टू लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे तो टू प्लस वन यानी थ्री मिलेगा। इस बार फर्स्ट टर्म जीरो हो जाएगी क्योंकि एक्स माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, फिर उसका सेकेंड टर्म में अपन रखेंगे तो क्या मिलेगा b और ब्रैकेट में 2 माइनस वन यानी वन ही मिलेगा और 2 माइनस वन मिलेगा और 2 माइनस थ्री क्या मिलेगा माइनस वन यानी माइनस b इक्वल टू थ्री, तो b की वैल्यू क्या मिलेगी माइनस थ्री। और हमेशा कैलकुलेशन मिस्टेक होती है यहाँ पे, हमेशा चेक कर लिया करो आप जो वैल्यूज रख रहे हो। जैसे मैंने यहाँ पे रखा था x इक्वल टू टू तो फर्स्ट और थर्ड टर्म जीरो हो रही और मिडिल टर्म में रखा हो तो क्या आएगा यहाँ पे टू माइनस वन यानी वन आ गया और यहाँ रखेंगे टू माइनस थ्री यानी माइनस वन। अब अपन लेंगे पुटिंग एक्स इक्वल टू थ्री, अब थ्री रखेंगे तो फर्स्ट टर्म जीरो हो जाएगी थ्री माइनस थ्री, सेकेंड टर्म भी थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगी और लास्ट टर्म में आपको क्या मिलेगा और लेफ्ट हैंड साइड में थ्री प्लस वन यहाँ रखेंगे एक्स के प्लेस पे थ्री तो थ्री प्लस वन फोर और अब लास्ट टर्म में रखेंगे थ्री माइनस वन यानी टू और थ्री माइनस टू यानी कितना आएगा वन, तो वैल्यू ऑफ सी क्या मिलेगी आपको टू।
तो a की वैल्यू 1, b की वैल्यू -3 और c की वैल्यू क्या है 2 है. देयरफॉर इंटीग्रेशन i इक्वल टू, अभी तीनों वैल्यू अपन यहाँ रख देंगे और फिर इंटीग्रेशन में सब्स्टिट्यूट कर देंगे वैल्यू. a के प्लेस पे आप 1 लिखेंगे, b के प्लेस पे 2 आएगा और c के प्लेस पे -3. यानी जो इंटीग्रेशन अंदर जो प्रॉपर फ्रैक्शन है उसके प्लेस पे अपन क्या लिखेंगे, 1 अपॉन x माइनस 1, 2 अपॉन x माइनस 2 एंड -3 अपॉन x माइनस 3, 1 2 माइनस 3. सॉरी, c की वैल्यू 2 थी, मैंने रॉन्ग लिख दी, सॉरी. c की वैल्यू -3 है, c की वैल्यू 2 है और b की वैल्यू -3 है और a की वैल्यू 1 है. तो ऐसे मिस्टेक्स हो सकती है, हमेशा ध्यान रखना. 1 माइनस 3 2, देयरफॉर i इक्वल टू इंटीग्रेशन 1 अपॉन x माइनस 1 फिर -3 अपॉन x माइनस 2 प्लस 2 अपॉन x माइनस 3. अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे अपन, सारे स्टैंडर्ड फॉर्म है. 1 अपॉन x माइनस 1 का इंटीग्रेशन क्या होगा, log x माइनस 1 बेस ई माइनस 3 log x माइनस 2 बेस ई प्लस 2 log x माइनस 3 बेस ई प्लस कॉन्स्टेंट सी. मोर सिंप्लीफाइड, log x माइनस 1 एज इट इज. अभी जो पावर 3 अंदर ले लेंगे अपन, तो log x माइनस 2 रेज टू दी पावर 3 प्लस log x माइनस 3 रेज टू दी पावर 2 बेस ई प्लस सी. फिर से अपन log की प्रॉपर्टी लगा देंगे. log के अंदर सिंपल सा रूल है, जो सारी टर्म्स प्लस में आती हैं उन सबको अपन इनटू में लिख देते हैं log के अंदर प्रोडक्ट में, और जिनके आगे माइनस आता है उनको अपन डिनोमिनेटर में लिख देते हैं. तो x माइनस 1 इंटू x माइनस 3 होल स्क्वायर तो न्यूमरेटर में आ जाएगा और अपॉन में क्या आ जाएगा, x माइनस 2 होल क्यूब प्लस सी. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3. i इक्वल टू x अपॉन x माइनस 1 इंटू x स्क्वायर प्लस 1. अब देखो किस टाइप का है, नीचे लीनियर इक्वेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन और इसके और फैक्टर नहीं हो पा रहे हैं. तो इसको लिखने का तरीका क्या था, लेट x अपॉन x माइनस 1 इंटू x स्क्वायर प्लस 1 इज इक्वल टू, लीनियर के ऊपर तो अपन सिंगल कांस्टेंट लिख लेते हैं और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ऊपर क्या आएगा, लीनियर इक्वेशन आएगी. ऑलरेडी वी यूज कैपिटल है, तब नेक्स्ट कॉन्स्टेंट क्या आएगा, बी. तो बी एक्स प्लस सी. अब नेक्स्ट में क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को हम एज इट इज लिखेंगे, एक्स अपॉन एक्स माइनस 1 एक्स स्क्वायर प्लस 1 टेकिंग एलसीएम इन राइट हैंड साइड. राइट हैंड साइड में एलसीएम क्या आएगा, एक्स माइनस 1 एक्स स्क्वायर प्लस 1 और फिर ए के साथ आएगा प्रोडक्ट में एक्स स्क्वायर प्लस 1 और एक्स माइनस 1 इंटू बी एक्स प्लस सी. अब देखो क्या कैंसिल हो रहा है दोनों तरफ, जो एलसीएम है डिनोमिनेटर वो कैंसिल हो रहा है बोथ द साइड. सो वी गेट एक्स इक्वल टू ए इंटू एक्स स्क्वायर प्लस 1 प्लस x माइनस 1 इंटू बी एक्स प्लस सी. अब वही कंपेयर करके अपन को वैल्यूज निकालनी है या जितने भी फैक्टर्स हैं. अब देखो यहाँ पे फैक्टर हमारे पास एक ही ओनली, तो फर्स्ट पुट पुटिंग x माइनस 1 इक्वल टू 0 यानी x इक्वल टू 1 रखेंगे अपन. अब लेफ्ट हैंड साइड में 1 रखें तो 1 मिलेगा, इक्वल टू 1 प्लस 1 यानी 2a मिलेगा और सेकेंड टर्म 1 माइनस 1 जीरो हो जाएगा, यानी ये पूरी टर्म जीरो हो जाएगी. 0 इंटू एनी नंबर 0, ये हमको a की वैल्यू मिल जाएगी. सो वैल्यू ऑफ वन ऑफ द कॉन्स्टेंट इज 1 बाई 2. अब देर आर टू मोर कॉन्स्टेंट,
लेकिन अपने पास फैक्टर्स तो फिनिश हो गए। जब कुछ भी नहीं बचे फैक्टर तो हम क्या करेंगे, एक्स की कोई भी वैल्यू रख सकते हैं, एनी रियल नंबर। पर आपको मालूम है अगर आप माइनस का नंबर रखो तो कैलकुलेशन टफ होगी, लार्जर नंबर रखोगे तब भी टफ होगी। बेस्ट मौका, बेस्ट एग्जांपल क्या होगा आपके पास रखने के लिए, एक्स इक्वल टू जीरो, पुटिंग एक्स इक्वल टू जीरो। अब जीरो रखेंगे अपन लेफ्ट हैंड साइड में तो क्या मिलेगा, जीरो। अब राइट हैंड साइड की फर्स्ट टर्म में जीरो रख रहे हैं, ए इंटू जीरो प्लस वन, यानी आपको ए मिलेगा। अब जीरो अपन यहाँ रखेंगे टू प्लेस पे, एक तो यहाँ रखेंगे और एक यहाँ जीरो रखेंगे, तो सिर्फ माइनस वन मिलेगा और यहाँ मिलेगा आपको सी, तो माइनस वन इंटू सी यानी माइनस सी आएगा। ए की वैल्यू हमने वन बाई टू निकाली थी, तो सी इक्वल टू कितना आ रहा है, ए आ रहा है, तो सी इक्वल टू ए। सी को अपन आर एच एस से एल एच एस में ले जाएंगे तो सी इक्वल टू ए आ जाएगा, और ए की वैल्यू कितनी, वन बाई टू है, सो वी गेट अनदर कॉन्स्टेंट सी। अब और कॉन्स्टेंट अपन को फाइंड करने हैं, और अदर नंबर आप रख सकते हैं, वन अपन ऑलरेडी रख चुके हैं। अब एक सिक्वल अपन टू ले लेते हैं, टू ले सकते हैं, माइनस टू ले सकते हैं, माइनस वन, पर हमेशा नेगेटिव नंबर से आपको बचना है। पुटिंग एक्स इक्वल टू टू, लेफ्ट हैंड साइड में आपको टू मिलेगा, देखो एक्स इक्वल टू टू। फिर यहाँ टू रखेंगे अपन फर्स्ट टर्म में, तो टू स्क्वायर फोर प्लस वन यानी फाइव पे आ जाएगा। फिर यहाँ रखेंगे अपन एक्स माइनस वन में एक्स इक्वल टू टू, तो वन मिलेगा, फर्स्ट ब्रैकेट की वैल्यू तो वन मिल गई। और सेकंड में टू रखें तो क्या मिलेगा, टू बी प्लस सी, टू बी प्लस सी। अब हमें एक इक्वेशन मिल गई, इस इक्वेशन से अपन को किसकी वैल्यू निकालनी है, बी की वैल्यू निकालनी है, तो इसमें अपन ए और सी की वैल्यू रख देंगे। ए और सी की वैल्यू कितनी है, वन बाई टू है, तो वन बाई टू रख देते अपन इसमें। ए की जगह वन बाई टू रखें तो क्या मिलेगा, फाइव बाई टू प्लस टू बी, और सी के प्लेस पे कितना आएगा, वन बाई टू। अब इसको सिंप्लीफाई करके बी की वैल्यू बताओ क्या आएगी, बी की वैल्यू फाइव बाई टू और वन बाई टू कितना हो गया आपका, थ्री। थ्री को आर एच एस से एल एच एस में ले जाएंगे तो टू माइनस थ्री यानी माइनस वन आएगा, तो बी की वैल्यू आएगी माइनस वन बाई टू। सो वी गेट ऑल द थ्री कॉन्स्टेंट। अब इनकी वैल्यू अपन क्या रखेंगे, ए के प्लेस पे तो अपन रखेंगे वन बाई टू, बी के प्लेस पे अपन क्या रखेंगे, माइनस वन बाई टू, और सी के प्लेस पे क्या रखेंगे, वन बाई टू। और फिर एक्स अपॉन एक्स माइनस वन इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह लिखेंगे वन बाई टू अपॉन एक्स माइनस वन, माइनस वन बाई टू प्लस वन बाई टू अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो पहले लिखेंगे वन बाई टू अपॉन एक्स माइनस वन, therefore I equal to integration minus 1 by 2 upon x minus 1, यहाँ पे 1 by 2 था, 1 by 2 upon x minus 1, फिर आएगा minus 1 by 2 x plus 1 by 2 upon x square plus 1 इंटू डी एक्स। और जब भी आप नेक्स्ट पेज चेंज करो तो एग्जाम में होता है ना, बोर्ड में पेज फिनिश हो जाता है, तो हमेशा क्रॉस चेक करो, वन बाई टू अपॉन एक्स माइनस वन, और फिर माइनस वन बाई टू प्लस वन बाई टू अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब इसको अपन इंटीग्रेशन करना है तो सिंप्लीफाई करो इसको, सेपरेट करेंगे वन बाई टू वन अपॉन एक्स माइनस वन इंटू डी एक्स, फिर माइनस वन बाई टू एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन इंटू डी एक्स, और फिर प्लस वन बाई टू कॉमन आ जाएगा और वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन इंटू डी एक्स। अब देखो ये वाला क्वेश्चन हमने बहुत बार किया था, एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन का इंटीग्रेशन, याद है मैंने यहाँ पे बोला था टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर दो, तो ये तो आपका बन जाएगा एफ डैश एक्स, और ये हो जाएगा आपका एफ एक्स, और एफ डैश एक्स अपॉन एफ एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एफ एक्स। तो हम इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट लिख सकते हैं, वन बाय टू वन अपॉन एक्स माइनस वन का क्या होगा, लॉग एक्स माइनस वन बेस ई, माइनस वन बाय टू इंटू वन बाय टू वन बाय फोर, और लॉग एफ एक्स, एफ एक्स ये क्या है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस वन है,
प्लस 1/2, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला टेन इनवर्स एक्स, 1/1 + x² का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉन्स्टेंट सी. इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डू मोर क्वेश्चंस. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.